हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वड़ा पाव की लहसुन वाली लाल सूखी चटनी, जिसे बनाना काफ़ी इजी है। तो सबसे पहले हमें एक घोल रेडी करना है बेसन का, फिर उसे हाथों से कुछ इस तरीके से ड्रॉप करके हमें फ्राई कर लेना है और इसे साइड में निकाल लेना है। फिर हमें लहसुन की कलियाँ चाहिए होगी और उसे छीलना नहीं है, लेकिन उसके अंदर छेद बना ले चाकू से या फिर रोस्ट कर लें, डायरेक्टली ऑयल में नहीं डालिएगा। फिर हमें पीनट लेनी है, एक सूखी लाल मिर्च ली है। आप लोग लाल मिर्च और ज़्यादा ले सकते हो क्योंकि ये तीखी चटनी होती है, लेकिन मैं तीखी नहीं बना रही हूँ। फिर सारी चीज़ों को फ्राई करने के बाद इसके अंदर थोड़ा सा ज़ीरा और कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, थोड़ा सा यहाँ पे नारियल का बुरा डाली है और सारी चीज़ें मिक्सर में डाल कर इसका हम लोग चटनी बना लेंगे और ये हमारी सूखी चटनी रेडी हो गई। तो इसे हम लोग वड़ा पाव के साथ यूज़ करेंगे या फिर इसे आप लोग ऐसे भी यूज़ कर सकते हो। ये काफ़ी ज़्यादा यमी होती है, इसके अंदर लहसुन और पीनट का भर भर के स्वाद आ रहा था, तो ये काफ़ी ज़्यादा यमी थी। सेव द वीडियो एंड डू ट्राई गाइज।